Namaste to all my dear learners. Today we will start chapter 1, which is computer networking. In this session we cover the following topics. First, computer networking, advantages of computer networking and components of network. First of all, we have to understand what is networking in our day-to-day life. When two or more person or thing connected together to communicate is known as network. When two or more person or things connected together to communicate is known as network. Okay? जब दो या दो से ज़्यादा person connect होके एक दूसरे से communicate करते हैं, उसे ही हम क्या बोलते हैं? Network. For example, network of road, that is highways. Okay, there are so many routes to go one destination to another. Network of airlines, similar junction, there are also so many routes to go one destination to another. And network of canals. Network can be found everywhere. You know that network can be found everywhere. You can make a telephone call in India or anywhere else in the world by connecting to the telephone or mobile networks. That means when you make a call in India or anywhere else in the world, connecting to the telephone or mobile using network. This network consists of interconnected telephone cables or microwave links. That means this network consists interconnected. What is the meaning of interconnected? Interconnected means they not connect directly. There are so many resources to connect one device to another. Okay. Telephone cables or microwave links. We can connect using cable or microwave links, that is Wi-Fi. See the picture. There are two cellular. One is cellular A and another is cellular B. When cellular A connect to cellular B using interconnected. First cellular A connect to nearest mobile tower. Then network connect to MDSO, that is server, main server, then cellular B nearest mobile tower or network, and they will connect. Okay, this picture stands for communication network of telephone system. Again, what is the meaning of interconnected? Interconnected matlab hota hai ki resource, koi bhi device directly, कोई भी सिस्टम और डिवाइस डायरेक्टली एक दूसरे से कनेक्ट नहीं होता, उसमें बहुत सारे रिसोर्सेस होते हैं. जैसे कि आपने अभी देखा कि सेलुलर ए और सेलुलर बी जब एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं, तो पहले सेलुलर ए अपने नियरेस्ट मोबाइल नेटवर्क से कनेक्ट होता है, उसके बाद जो उसका मेन सर्वर है जो कि है MDSO, और फिर नियरेस्ट सेलुलर बी के जो मोबाइल नेटवर्क या टावर है उससे कनेक्ट होता है. तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? कम्युनिकेशन नेटवर्क ऑफ टेलीफोन सिस्टम. अब हम एक ऐसा एग्जांपल देखेंगे जो हमारे डे टू डे लाइफ से बिलोंग करता है, और ये शायद आपको और अच्छे से समझाएगा कि नेटवर्किंग क्या होता है. फॉर एग्जांपल, सपोज वी वांट टू गो पटना टू दिल्ली. सो वी मूविंग पटना टू दिल्ली, वी नीड अ रोडवे. That will be the path from to reach to the destination. In the same way, data which can be in any form in the audio, video, files, etc. required a pathway to moving from one system to another in a computer network. ओके जैसे कि आपने देखा कि अगर हमें पटना टू दिल्ली जाना हो तो हम या फिर एक पाथ हमने यहाँ पे लिया जो कि हमारा था रोडवे. सिमिलरली डेटा में भी अगर हमें कोई भी टाइप का फाइल हो, जैसे कि ऑडियो हो, वीडियो हो या फाइल्स हो, उसे अगर हमें एक कंप्यूटर पीसी वन से पीसी टू में डालना हो, तो ये हमारा एक पाथ है, एक डेस्टिनेशन है. फॉर एग्जाम्पल, now coming back to the example, we want to go from Patna to Delhi, then we will go by a road, by train, or either by air. Other than this, no other option. Either we go to physical path or by air. In same way, data also have two paths to move from one system to another. First, wire or
वायरलेस दैट मीन्स विदाउट वायर। जैसे हमने देखा कि अगर हमें पटना टू दिल्ली जाना है तो हम या फिर रोड का यूज़ करेंगे या फिर ट्रेन का या फिर एयर का। ऐसे ही अगर हमें कोई भी डेटा हमको एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में कनेक्ट करना हो तो या फिर हम वायर नेटवर्किंग टेक्नोलॉजी का यूज़ करेंगे या फिर केबल का यूज़ करेंगे या फिर हम वायरलेस नेटवर्किंग टेक्नोलॉजी का यूज़ करेंगे दैट इज़ वाईफाई। तो आई होप यू मस्ट हैव अंडरस्टैंड व्हाट इज़ नेटवर्किंग। ओके, नाउ कम ऑन द टॉपिक दैट इज़ कंप्यूटर नेटवर्किंग। What is computer networking? A computer network is a system in which two or more computers are connected using cable or wireless technology to send and receiving data from the purpose of communication. मतलब जब हम दो या दो से ज़्यादा कंप्यूटर को एक दूसरे से कनेक्ट करते हैं तो कोई भी फाइल जो कि हमें सेंड या रिसीव करना हो तो या फिर हम उसे केबल के हेल्प से कनेक्ट कर सकते हैं या फिर उसे वायरलेस जो कि हमारा क्या है वाईफाई। ओके, वाईफाई आप अपने नेटवर्क में अपने मोबाइल में यूज़ करते होगे। जब भी किसी का डेटा ख़त्म हो जाता है तो आप लोग शेयर करने के लिए वाईफाई यूज़ करते हो। वैसे ही हम वाईफाई का यूज़ करके कोई भी डेटा को एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में या फिर सेंड कर सकते हैं या फिर रिसीव कर सकते हैं। नेक्स्ट हम देख लेते हैं कि कंप्यूटर नेटवर्क, इन दिस कंप्यूटर नेटवर्क वी शेयर आवर रिसोर्सेज एंड दिस रिसोर्सेज कैन बी इन द फॉर्म ऑफ हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर। सबसे पहले आप इस पिक्चर को देखिए। ये पिक्चर हमारा क्या है कि इसमें बहुत सारे कंप्यूटर हैं, फोर कंप्यूटर ऊपर है, फोर कंप्यूटर नीचे हैं और ये दोनों कंप्यूटर एक सर्वर से कनेक्टेड हैं और एक प्रिंटर है। हर एक कंप्यूटर को हम यहाँ पे नोड बोलते हैं, हर कंप्यूटर को हम लोग यहाँ पे नोड बोलते हैं, इस बात का ध्यान दीजिएगा। ये हर एक कंप्यूटर को हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, नोड, और ये एक सर्वर से कनेक्ट रहता है। और ये जो प्रिंटर है, सर्वर है, ये सारे चीज़ हमारे क्या है, रिसोर्सेस। ठीक है, इन द कंप्यूटर नेटवर्क वी शेयर आवर रिसोर्सेज एंड दिस रिसोर्सेज कैन बी इन द फॉर्म ऑफ हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर। दो टाइप के फॉर्म्स होते हैं, हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर। हार्डवेयर हमारा क्या हो जाएगा देखते हैं। हार्डवेयर शेयरिंग हमारा हो गया, यूजर कैन शेयर सच अ प्रिंटर, स्कैनर और सीडी रोम। हमारा जो हार्डवेयर है वो हमारा क्या है, प्रिंटर, स्कैनर और सीडी रोम। और सॉफ्टवेयर शेयरिंग क्या है, फाइल्स, एप्लीकेशन और सॉफ्टवेयर। कोई भी फाइल, कोई भी एप्लीकेशन जो कि हमें सेंड करना हो तो ये हमारे कौन से फॉर्म में, सॉफ्टवेयर। एक एक्सीलेंट एग्जांपल है नेटवर्क का कि इंटरनेट। इंटरनेट हमारा बहुत अच्छा एग्जांपल है क्योंकि हमने देखा होगा विच कनेक्ट मिलियंस ऑफ पीपल ऑल ओवर द वर्ल्ड। एक इंटरनेट के हेल्प से हम कितने सारे पीपल्स एक दूसरे से कनेक्टेड है, तो इंटरनेट बहुत अच्छा एग्जाम्पल है नेटवर्क का। नाउ कम ऑन दिस टॉपिक, एडवांटेजेस ऑफ नेटवर्क। फर्स्ट वन, शेयरिंग ऑफ रिसोर्स, प्रोग्राम, डेटा एंड डिवाइस। शेयरिंग ऑफ रिसोर्स, यहाँ पे शेयरिंग ऑफ रिसोर्स मतलब कि कोई भी जो भी डिवाइस एक्सटर्नली कंप्यूटर से कनेक्ट हो उसे हम रिसोर्स कहते हैं। एक्सटर्नली का मतलब सपोज हम उसमें अटैच करेंगे प्रिंटर, स्कैनर, कोई भी इनपुट या आउटपुट डिवाइस को कंप्यूटर से कनेक्ट करते हैं उसे ही हम क्या बोलते हैं, रिसोर्स। जैसे कि आपने पिछले कम्युनिकेशन ऑफ टेलीफोन सिस्टम में देखा था। फॉर एग्जांपल यहाँ पे भी मैं आपको एग्जांपल देकर समझाती हूँ। हमने चार कंप्यूटर ले लिया और चारों कंप्यूटर को मैंने अपना अपना एक प्रिंटर दे दिया। ठीक है, चारों कंप्यूटर को मैंने अपना अपना प्रिंटर दे दिया। अगर कोई भी कंप्यूटर प्रिंटिंग कमांड देगा उसे तो वो क्या करेगा, प्रिंट आउट निकालेगा। लेकिन ऐसा हम कब कर सकते हैं, जबकि हमारे पास कम एम्प्लॉई हो या फिर कम कंप्यूटर हो। अगर हमारे पास 4000 या 400 एम्प्लॉयज होंगे तो क्या हम सबको अपना पर्सनल कंप्यूटर प्रोवाइड करवा पाएंगे? नहीं, हम नहीं करवा पाएंगे। रीजन कि ईच कंप्यूटर हैज इट ओन प्रिंटर, सो कॉस्ट इज इंक्रीज्ड। जब भी हम अपना प्रिंटर हर एक कंप्यूटर को देंगे तो हमारा कॉस्ट क्या हो जाएगा, बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए कि हम चार कंप्यूटर को एक प्रिंटर दे रहे हैं तो ये कैसे वर्क करेगा। अगर कंप्यूटर वन को, वन ने प्रिंटिंग कमांड दिया तो पहले ये यहाँ से यहाँ जा करके यहाँ पे प्रिंट करेगा
और अगर कंप्यूटर थर्ड कंप्यूटर ने प्रिंटिंग कमांड दिया तो ये यहाँ से जाके यहाँ से फिर इसको प्रिंटिंग कमांड को एक्सेप्ट करेगा। तो इस तरीके से हम चार कंप्यूटर में एक प्रिंटर का यूज करके इससे क्या होगा, हमारी कॉस्ट कम जाएगी और एडवांटेजेस ये है कि ये हम नेटवर्किंग के हेल्प से कर सकते हैं। नेक्स्ट एडवांटेज देख लेते हैं, सेविंग टाइम एंड एफर्ट्स। मतलब अगर हमें कोई भी फाइल, कोई भी ऑडियो वीडियो या फिर कोई भी फाइल हमें सेंड करना हो तो हम कुछ ही समय में फाइल को एक दूसरे को सेंड या रिसीव कर लेते हैं, यानी कि हमारे यहाँ पे क्या हो रही है, टाइम की बचत हो रही है। इट हेल्प इन सेविंग टाइम एंड एफर्ट्स एज पीपल विच एक्सेस टू नेटवर्क कैन शेयर देयर फाइल इजिली, और हम अपने फाइल को भी इजिली शेयर कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा एडवांटेज है हार्डवेयर शेयरिंग और सॉफ्टवेयर शेयरिंग। हार्डवेयर शेयरिंग और सॉफ्टवेयर शेयरिंग हमने पढ़ा कि हार्डवेयर शेयरिंग क्या होता है, कि हम किसी भी यूजर को प्रिंटर, स्कैनर या फिर सीडी रोम में कोई भी डेटा को शेयर कर सकते हैं सॉफ्टवेयर फाइल या एप्लीकेशन का यूज करके। नेक्स्ट क्विक कम्युनिकेशन, हमारा जो कम्युनिकेशन है वो बहुत ईजी वे में और बहुत अच्छी तरीके से और बहुत जल्दी हो जाता है, ठीक है, किसके हेल्प से, नेटवर्क के हेल्प से। नेक्स्ट नेटवर्क गेमिंग, नेटवर्क गेमिंग आजकल बहुत पॉपुलर चल रहा है क्योंकि हम एक नेटवर्क गेमिंग के हिसाब से, अगर हम यहाँ पे बैठे और हमें किसी अपने फ्रेंड के साथ खेलना हो जो हमसे दूर है तो हम उसे नेटवर्क के हेल्प से एक दूसरे से कनेक्ट हो जाते हैं। जैसे कि आप लोग अभी पबजी खेलते हो, किसके यूज करके, नेटवर्क का यूज करके। ओके, ये हमारा था एडवांटेजेस ऑफ कंप्यूटर नेटवर्क। नेक्स्ट अब हम पढ़ेंगे कॉम्पोनेंट्स ऑफ नेटवर्किंग, नेटवर्किंग के क्या क्या कंपोनेंट्स हैं। अ कंप्यूटर नेटवर्क इज कंपोज्ड ऑफ सेवरल हार्डवेयर एलिमेंट्स एंड अ स्पेशल सॉफ्टवेयर दैट लिंक्स देम एंड क्रिएट द नेटवर्क्स। कंप्यूटर नेटवर्क्स जो होते हैं वो सेवरल हार्डवेयर एलिमेंट्स और स्पेशल सॉफ्टवेयर के लिंक से अपने नेटवर्क को क्रिएट करते हैं। हम देखते हैं उसे कैसे आता है। दो फॉर्म्स है, एक हार्डवेयर और एक सॉफ्टवेयर। सबसे पहला हमारा क्या है, नोड। और हार्डवेयर एलिमेंट्स, ये सारे जो नोड्स हैं, वर्क स्टेशन है, सर्वर है, ये सारे क्या है, एलिमेंट्स हैं। अब देखते हैं नोड क्या होता है। अ नोड रेफर्स टू एनी सिस्टम और डिवाइस कनेक्टेड टू अ नेटवर्क। अ नेटवर्क दैट कनेक्ट अ फाइल सर्वर, 10 कंप्यूटर एंड 3 प्रिंटर हैज 14 नोड ऑन द नेटवर्क। अ नोड कुड बी कनेक्टेड टू द नेटवर्क वाई केबल, इंफ्रारेड और रेडियो वेव्स। मैंने जैसे कि आप लोगों को प्रीवियस स्लाइड में अभी दिखाया कि नोड्स क्या होते हैं, हम हर जितने भी कंप्यूटर्स होते हैं उसे हम क्या बोलते हैं, नोड बोलते हैं। और हर एक नोड क्या होता है, एक दूसरे से कनेक्टेड होता है। प्रिंटर भी हमारा एक नोड है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने एक फाइल ले लिया है, 10 कंप्यूटर्स ले लिया और 3 प्रिंटर्स ले लिया, देयर आर कितना, इन सबको मिला के हमारे पास 14 होता है और इन सारे को हम लोग क्या बोलते हैं, नोड। तो हमारे पास कितना हो गया, 14 नोड्स। और नोड कुड बी कनेक्टेड ऑन द नेटवर्क। अगर हमें नोड को नेटवर्क से कनेक्ट करना हो तो हम या फिर केबल के हेल्प से यूज करेंगे या फिर रेडियो वेव्स, दैट इज या हम लोग वाईफाई के हेल्प से यूज करेंगे। इज डिवाइस ऑन एनी नेटवर्क एड्रेस यूनिक टू दैट डिवाइस, दिस हेल्प टू कीप ट्रैक ऑफ वेयर डेटा इज बीइंग ट्रांसफर्ड टू और कमिंग फ्रॉम वन नेटवर्क। मतलब हर एक डिवाइस का अपना एक यूनिक एड्रेस होता है जिससे हमें ये पता चलता है, जिससे हम ट्रैक, यहाँ पे जो वर्ड लिखा है ट्रैक, इसे हम ट्रैक कर सकते हैं कि जो डेटा हमारे पास आया वो कहाँ से आया है, ठीक है। तो सबका अपना अपना एक यूनिक एड्रेस होता है। अब ये पिक्चर देख लो, ये हमारा क्या है, एक कंप्यूटर है और ये सारा 6 कंप्यूटर है हमारे पास और ये एक दूसरे से कनेक्टेड है और ये इन सबको हम लोग क्या बोलते हैं, नोड। और ये सब ये 6 नोड किससे कनेक्टेड है, सर्वर से, ठीक है। ये हमारा हो गया नोड, ये हमारे हार्डवेयर एलिमेंट है। नेक्स्ट व्हाट इज वर्क स्टेशन। अ कंप्यूटर अटैच टू अ नेटवर्क इज कॉल्ड अ वर्क स्टेशन। एक कंप्यूटर जो कि नेटवर्क से अटैच रहता है उसे हम वर्क स्टेशन कहते हैं। अ वर्क स्टेशन इज अ फॉर अ सिंगल यूजर बट हैज एडवांस ग्राफिक कैपेबिलिटी, लार्ज स्टोरेज। इसमें जो होता है वो उस पर कैपेबिलिटी, ग्राफिक्स बहुत एडवांस में होती है, एडवांस होती है, लार्ज स्टोरेज कैपेसिटी होता है, बहुत पावरफुल सीपीयू होता है। देयर इज नो केपेबल देन अ पर्सनल कंप्यूटर।
ओके, अब हम देख लेते हैं कि सर्वर क्या होता है. अ कंप्यूटर दैट फैसिलिटेट द शेयरिंग ऑफ डेटा सॉफ्टवेयर एंड हार्डवेयर रिसोर्सेज ऑन अ नेटवर्क इज कॉल्ड अ सर्वर. जब भी हम ये कंप्यूटर क्या करता है, हमें फैसिलिटी देता है कि कोई भी डेटा को कैसे शेयर करना है, या फिर वो सॉफ्टवेयर हो या फिर हार्डवेयर रिसोर्सेज, ठीक है, उसे हम क्या बोलते हैं, सर्वर. इट मैनेज द शेयरिंग ऑफ रिसोर्स अमंग द नोड सेंड टू रिक्वेस्ट द सर्वर. ये किसको मैनेज करता है, नोड को मैनेज करता है कि किसे हमें रिक्वेस्ट भेजनी है, और द नोड सेंड टू रिक्वेस्ट सेंड अ रिक्वेस्ट टू द सर्वर. और नोड जो कि हमारा नोड क्या है, एक सिस्टम है या फिर हम कोई हार्डवेयर डिवाइस ले सकते हैं, वो क्या करता है, सेंड करता है सर्वर को कि मुझे ये फाइल सेंड करनी है. वो रिक्वेस्ट करता है किससे, सर्वर से. देखिए ये हमारा यहाँ पे एक सर्वर है, यहाँ पे 6 कंप्यूटर है. अगर इस किसी ने कोई भी रिक्वेस्ट भेजी तो ये सर्वर उसे क्या करता है, रिस्पॉन्स करता है. तो ये कंप्यूटर ने इसे रिक्वेस्ट भेजा कि डेटा हमें सेंड करना है इस वाले कंप्यूटर को. इसने हमें रिक्वेस्ट भेजा कि डेटा हमें सेंड करना है इस वाले कंप्यूटर को. तो जब इसने इसको रिक्वेस्ट भेजा तो ये रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करके डेटा को इसे सेंड कर देता है. सर्वर को हम और अच्छी तरीके से देख लेते हैं क्या होता है. द सर्वर प्रोसेस्ड एंड सेंड द रिस्पॉन्स इन द स्कूल लाइब्रेरी. जैसे कि स्कूल लाइब्रेरी में आप देख सकते हो कि जो लाइब्रेरियन, जो टीचर होता है, उस वो यहाँ पे सर्वर का रोल प्ले कर रहा है, और जो स्टूडेंट होते हैं वो यहाँ पे वर्क स्टेशन का रोल प्ले कर रहे हैं. ठीक है, स्टूडेंट ने कोई भी बुक इश्यू करवाया, उसने बोला कि मुझे ये बुक जो है वो क्या कहते हैं, 5 दिन के लिए और चाहिए. बुक इशू हो रही थी 2 दिन के लिए, लेकिन उन्होंने रिक्वेस्ट की कि मुझे 5 दिन के लिए ये बुक और मैं इसे रख सकता हूँ. तो जो स्टूडेंट है वो वर्कस्टेशन का काम करता है, और लाइब्रेरियन जो है वो सर्वर का काम करता है. उसने क्या किया, अपना डेटा लिया और डेटा को स्टोर करके रखा कि उसकी वहाँ पे रिक्वेस्ट आई कि उसने वो बुक को और 5 दिन रखना चाहता है. तो इस तरीके से हमने समझ लिया कि सर्वर क्या होता है. नेक्स्ट हम देख लेते हैं कनेक्टिंग डिवाइस. कनेक्टिंग डिवाइस क्या होता है, कनेक्टिंग बिटवीन द कंप्यूटर ऑन अ नेटवर्क इज अ सेट ऑफ अ यूजिंग स्पेशल केबल सच एज अ ट्विस्टेड पेयर वायर, कोएक्सियल केबल एंड फाइबर ऑप्टिक केबल्स. समटाइम स्पेशल डिवाइस लाइक अ माइक्रोवेव एंड सैटेलाइट आर ऑल्सो यूज्ड. कनेक्टिंग डिवाइस के लिए हम इस ये जितने वायर्स हैं हमारे पास, ये हमारे स्पेशल वायर्स हैं, स्पेशल केबल्स हैं, ट्विस्टेड पेयर केबल, कोएक्सियल केबल और फाइबर ऑप्टिक्स केबल. ये सारे हमारे केबल्स हैं जो कि एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में कनेक्टिंग डिवाइस के लिए हम इसे यूज़ करते हैं, या फिर हमें माइक्रोवेव या फिर सैटेलाइट के लिए भी इस केबल का यूज़ करते हैं एक कंप्यूटर या फिर एक डिवाइस को दूसरे डिवाइस में कनेक्ट करने के लिए. नेक्स्ट हमारा कंपोनेंट्स है नेटवर्क इंटरफेस कार्ड, दैट इज NIC. व्हाट इज द फुल फॉर्म, ये आप याद कर लीजिएगा. व्हाट इज द फुल फॉर्म ऑफ NIC, नेटवर्क इंटरफेस कार्ड्स. ओके, कम्युनिकेशन बिटवीन टू नोड्स इज एस्टैब्लिश्ड यूजिंग स्पेशल कम्युनिकेशन प्रोसेस कॉल्ड नेटवर्क इंटरफेस कार्ड. जब भी हम कम्युनिकेट करते हैं ना दो नोड के बीच में, तो हमारे सिस्टम के अंदर एक कार्ड लगा रहता है जिससे जो वो कम्युनिकेट करने में हेल्प करता है. नेक्स्ट हमारा कंपोनेंट है शेयरिंग रिसोर्स, शेयर्ड रिसोर्स. प्रिंटर, स्कैनर, कैमराज, एक्सटर्नली स्टोर्ड मीडिया सच एज एक्सटर्नल हार्ड डिस्क एंड अदर डिवाइस कैन बी कनेक्टेड टू अ नेटवर्क सो दे कैन बी शेयर्ड. हम अपने डेटा को, जैसे मैंने आपको प्रीवियस एडवांटेजेस में बताया और नेटवर्किंग में भी बताया कि रिसोर्सेज, दैट मींस कि जो कि डायरेक्टली कनेक्ट ना हो करके हम किसी के रिसोर्स के हेल्प से कनेक्ट होते हैं. तो प्रिंटर, स्कैनर, कैमरा, ये हमारा सेकेंडरी स्टोरेज मीडिया है जो कि हम एंड अनदर डिवाइस कैन बी कनेक्टेड टू अ नेटवर्क, जो कि हम नेटवर्क से कनेक्ट करने में इसको हेल्प करते हैं. ये हमने पढ़ा अभी तक हार्डवेयर, जितने भी हमारे हार्डवेयर एलिमेंट्स थे. अब हम सॉफ्टवेयर के कुछ स्पेशल कंपोनेंट्स को पढ़ लेते हैं. पहला हमारा है नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम, जिसे हम बोलते हैं NOS. NOS का फुल फॉर्म होता है नेटवर्क्स ऑपरेटिंग सिस्टम. व्हाट इज इट, नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम इज अ स्पेशलाइज्ड ऑपरेटिंग सिस्टम दैट मैनेज एंड कोऑर्डिनेट्स दैट डिफरेंट हार्डवेयर कंपोनेंट्स ऑफ अ नेटवर्क. ओके, ये एक स्पेशल टाइप का ऑपरेटिंग सिस्टम होता है जो कि मैनेज करने में काम आता है कि कैसे किस सिस्टम को कौन सा नेटवर्क हम प्रोवाइड करवाएंगे. नेक्स्ट हमारा इट इज़ एप्लीकेशन एंड रिलेटेड टू सॉफ्टवेयर स्टोर्ड इन द वर्क स्टेशन एंड सर्वर. इट ऑल्सो हेल्प टू शेयरिंग ऑफ रिसोर्स एंड एक्सेस टू द ट्रांसमिशन ऑफ डेटा.
ये क्या करता है कि डेटा को भी स्टोर और वर्कस्टेशन और सर्वर की तरह काम करता है, कि वर्कस्टेशन जो कि हम कहाँ से डेटा को कहाँ भेजना है, और सर्वर ये इस चीज़ की रिक्वेस्ट लेता है कि हमारे पास जो डेटा आया है उसे किस नोड में हमें सेंड करना है। ये शेयरिंग का भी काम करता है और डेटा को ट्रांसमिशन करने का भी काम करता है। नेक्स्ट है हमारा स्पेशलाइज्ड नेटवर्क नेटवर्किंग सॉफ्टवेयर। क्या होता है ये स्पेशलाइज्ड नेटवर्किंग सॉफ्टवेयर? इज रिक्वायर्ड टू मैनेज, डायरेक्ट और कंट्रोल द ऑपरेटिंग ऑफ अ नेटवर्क। ये हमारे डेटा को डायरेक्टली कंट्रोल और ऑपरेट करने में हेल्प करता है कि कैसे हम इसे नेटवर्क से कंट्रोल कर सकेंगे। इट एप्लीकेशन एंड रिलेटेड सॉफ्टवेयर इज स्टोर इन द वर्क स्टेशन एंड सर्वर। और ये भी हमारा जो एप्लीकेशन है वो वर्क स्टेशन और डेटा में स्टोर रहता है। आई होप यू आर अंडरस्टैंड वॉट इज नेटवर्किंग, वॉट इज कंप्यूटर नेटवर्किंग, एडवांटेजेस ऑफ नेटवर्किंग एंड कॉम्पोनेंट्स ऑफ नेटवर्क। टूडे वी विल लर्न दिस टॉपिक। अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा कि आपको कौन सा ऐसा टॉपिक जो कि समझ में नहीं आया है, ठीक है? और कोई भी डाउट, जो भी टॉपिक आपको समझ में ना आया हो, आप मुझे ज़रूर कमेंट कीजिएगा। थैंक यू। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, और लाइक तो ज़रूर कीजिएगा जिससे मुझे ये इन्फॉर्मेशन मिल जाए कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया है। थैंक यू।